जी अस्सलाम वालेकुम। सो वी आर हियर टुडे टू डिस्कस आवर न्यू चैप्टर दैट इज काइज़न मैनेजमेंट। ओके, फॉर यू पीपल, फॉर योर कन्वीनियंस, फॉर द कन्वीनियंस ऑफ यू पीपल, आई हैव एक्चुअली डिवाइडेड दिस चैप्टर इनटू फोर पार्ट्स। एंड द वेरी फर्स्ट पार्ट व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट काइज़न, what is the philosophy of the kaizen, how kaizen is developed, and what are the basic principles on which the kaizen actually implements, what is the definition of the kaizen. In the first of all, we shall be talking about the entire agenda of this lecture, what we will be discussing in this entire chapter in all these four different parts of this chapter. Okay, so kaizen actually got its origin from Japan, and it all started from Toyota manufacturing company, जो है आपकी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो है, इट स्टार्टेड फ्रॉम देयर। एंड सून विद द पैसेज ऑफ टाइम दिस मैनेजमेंट प्रैक्टिस हैज बीन अडॉप्टेड बाय मैनी अदर मैन्युफैक्चरिंग, ऑटोमोबाइल हो वो या नॉन ऑटोमोबाइल हो, वेयर एवर द प्रोडक्शन वर्क टेक्स प्लेस, द काइज़न मैनेजमेंट टेक्स प्लेस, बिकॉज दिस मैनेजमेंट एज इट वॉज ओरिजिनेटेड इन टोयोटा। सो टोयोटा कंपनी वॉज एक्चुअली हैविंग सम प्रॉब्लम इन मैनेजिंग देयर इन्वेंट्री, देयर मर्चेंडाइजेस, देयर सप्लाई चेन और असेंबली लाइन, जहाँ पे असेंबली होती है कार की। तो दे एक्चुअली इंट्रोड्यूस दिस सिस्टम, द पर्सन हु वॉज एक्चुअली रेस्पॉन्सिबल फॉर डेवलपिंग दिस प्रैक्टिस आर डेवलपिंग दिस मैनेजमेंट प्रैक्टिस वॉज मिसाकी इमाई वॉज द नेम ऑफ दैट पर्सन हु एक्चुअली ओरिजिनेटेड द स्काइज एंड मैनेजमेंट प्रैक्टिस। सो लेट्स एक्सप्लोर वॉट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन आर टुडेज़ चैप्टर। देर आर बेसिक 10 points दैट वी शैल बी डिस्कसिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल, इन द फर्स्ट पार्ट दैट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इज द इंट्रोडक्शन टू द काइजन। What is Kaizen? What is the definition of the Kaizen and how the Kaizen actually works? What are the basic principles? Then we shall be talking about Kaizen and the West. Okay, what do you mean by West? There are so many things that comes in the definition of the Kaizen West. Okay, the West. The West can be the time management. Okay, time wastage. Okay, it can be the wastage of money. It can be the wastage of space. It can be the wastage of any resource that is underutilized or overutilized. You are actually wasting that talent. Okay, if you are underutilizing any talented person in the organization, you are actually wasting that person's talent. So all these things comes under the heading of the Kaizen West. Then the third point that we shall be talking about, the key concepts of the Kaizen. There are many things that comes under the umbrella of the Kaizen. Then we shall be talking about the Kaizen management, how Kaizen actually became the part of the management. What are the various things that we actually manage with the help of Kaizen? Okay, then fifth point is the Kaizen practices. What are the various different practices that are carried out in order to implement the management practices through Kaizen? ओके, काइजन इम्प्लीमेंटेशन, हाउ इट इज इम्प्लीमेंटेड, काइजन किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जाता है, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द काइजन स्टोरी। ओके, काइजन स्टोरी, व्हेन आई एम सेइंग स्टोरी, इट डजंट मीन कि भाई ये जो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि किस तरह से एवेल्यूएट हुआ, हाउ काइजन एवेल्यूटेड, सो दैट इज नॉट आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट। इट ऑल टुगेदर इज अ डिफरेंट कॉन्सेप्ट कि भाई काइजन स्टोरी होता क्या है। जब उस पॉइंट पे आएंगे तो वी शैल बी डिस्कसिंग इट इन डिटेल। ओके, काइजन आईज, व्हाट डू यू मीन बाय काइजन आईज, हाउ वी कैन डेवलप दोज आईज। ओके जी, सून एंड सून, जैसे जैसे बाय स्लोली एंड ग्रेजुअली, जैसे जैसे हम लोग आगे चलते जाएंगे, यू विल स्टार्ट डेवलपिंग योर अंडरस्टैंडिंग व्हाट डू वी मीन बाय काइजन आईज। ओके जी, what is the management's role, what is the role of the management in implementing kaizen or carrying out the various different practices of kaizen within the organization, what are the critical success factor of the kaizen if you are a manufacturing company and you are going to implement the kaizen for the first time in your company. So what are those factors that actually going to play an important role
in its implementation. So coming towards the definition of the Kaizen. So Kaizen is basically taken from a Japanese word, not a word. These are the combination of two words. The very first word is the Kai that means change, and Zen to become good. Okay, Zen means good. Kai means change, Zen means good. Change for the good. Okay, for the good of the organization, for the good of the work that is being carried out within the organization. Kaizen is the proceeding forward. Kaizen, what is Kaizen? Kaizen means improvement. Okay, aap log improve karna chahte hain kisi na kisi stage pe in the organization. You want to improve the various different processes that are carried out within the organization. It can be your manufacturing company, it can be the management, normal routine day to day activities jo hoti hain wahan pe kis tarah se cheezon ko improve kiya ja sakta hai. If I have done something and I was successful in completing or doing that thing, the another person's job is to look at my activities that I actually taken or whichever practices that I actually practiced during the completion of that project and try to come up with the improvements. Ke bhai maine jo kaam kiya tha isme agar ye kaam is tarah kiya jata to isse ho sakta tha thode paise bach jate. How to bring the efficiency? So Kaizen is all about bringing efficiency, getting the most out of the least available resources. And this is what we actually study or teach in management. Effectiveness is not important, whereas efficiency is more important as far as the management is concerned. So improvement without spending much money. That means we are talking about what? Efficiency. Involving everybody. You should involve everybody. Everyone from manager to employee within the organization and using much common sense. Kaizen employs common sense. Jo normal understanding hai usse hat ke aapko kuch sochna padega. Let me tell you, once Dal Carnegie, ek philosopher the, management philosopher the, this person actually said ke bhai common sense is something that is really very uncommon. You won't find everywhere. Common sense belongs to very, very few people, those who have the high IQ levels. The people with the high IQ level have the common sense, whereas the people like us usually don't have that high IQ level, and generally we don't have that much common sense as much as these high IQ level people have. So aspects of Kaizen is that it is ongoing. Never ending process है, improvement process जिसमें आप कभी भी खुद को रोकते नहीं है. It's a continuous cycle. आपने एक काम complete कर लिया, complete करने के बाद आप पूरी हर एक चीज को check करेंगे, भाई इस चीज में क्या कमी रह गई है, किस तरह से हम इस चीज को improve कर सकते थे, या जो ये जो हमने 20,000-25,000 रुपए खर्चा किया है, क्या इसी सेम प्रोजेक्ट को हम लोग 20,000 में कंप्लीट कर सकते थे, क्या इसी सेम प्रोजेक्ट को हम 10,000-15,000 रुपए में कंप्लीट कर सकते थे. दिस इज व्हाट द काइज़ेन एक्चुअली डिस्कसेस, द स्लो एंड ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट्स इन द ऑर्गेनाइजेशनल प्रोसेसेस विदाउट स्पेंडिंग मच ऑफ द मनी एंड इन्वॉल्विंग एवरीबडी. तो तीन चीजें यहाँ पे आ गई, कॉमन सेंस, पैसे कम से कम खर्चा करने हैं, और हर एक बंदे को फ्रॉम मैनेजर टू द एम्प्लॉय एवरीबडी हैज टू बी इन्वॉल्व्ड व्हेन यू आर गोइंग टू इंट्रोड्यूस काइज़ेन इन योर कंपनी. इट इज एन ऑनगोइंग प्रोसेस दैट नेवर एंड्स एंड द प्रोसेस दैट एक्चुअली इम्प्लॉयज व्हाट? इम्प्रूवमेंट. मूविंग फॉरवर्ड, ओके जी, वी हैव मिस्टर विंस्टन चर्चिल. सो सर, विंस्टन चर्चिल वंस सेड, कंटिन्यूअस एफर्ट नॉट स्ट्रेंथ. Remember what we are studying, Kaizen. Kaizen is a never-ending process that never ends. So it's a continuous effort, not strength or intelligence is the key to unlocking our full potential. Hum apni potentials ko zyada se zyada explore kar sakte hain with the effort. Jitni zyada aap effort karenge, the more you will become master of that thing. Moving forward, Kaizen and lean management. Okay, in our previous lecture when we were actually discussing about lean management, so we discussed about lean management, but lean management hota kya hai? Okay, why I am discussing lean management here
It's because the lean management is all about developing what problem solving capability of the organization. अपनी वो कैपेबिलिटी किस तरह से होगी जब आप लोगों को इन्वॉल्व करेंगे. When people are involved, you will start developing problem solving capabilities or problem solving muscles of the organization. So leader किस चीज पे फोकस होता है? Leader is less focused on problem solving itself. Rather, he focuses more on building problem solving muscles of the workforce. Organizations को training कराना, continuous improvement, continuous उनको push करते रहना कि भाई इस काम को और किस तरह से बेहतर तरीके से किया जा सकता है. Highest quality की बात की जाती है with the lowest cost in the minimum or shortest possible lead times. कम से कम टाइम होना चाहिए. And this is what the Kaizen and Lean Management actually talks about. So Kaizen is slow and gradual improvements. कभी कभार इसको कहते हैं incremental change भी होता है. Okay, there are two types of change in the organization. One is the gradual change, जो आहिस्ता आहिस्ता चीजें चलती हैं with the passage of time. एक महीने में एक प्रोजेक्ट कंप्लीट किया, उसके दूसरे महीने में उसी सेम प्रोजेक्ट को दोबारा थोड़ा और बेहतर तरीके से कंप्लीट किया. दिस इज व्हाट द ग्रेजुअल और इंक्रीमेंटल चेंज कहते हैं इसको. आहिस्ता आहिस्ता, थोड़ा थोड़ा, स्लोली एंड ग्रेजुअली, बाय एंड बाय, विद द पैसेज ऑफ टाइम यू विल इम्प्रूव. वेर एज अनदर टाइप ऑफ द चेंज इज द रेडिकल चेंज. रेडिकल चेंज क्या होता है? जो ऑल ऑफ अ सडन पूरे एनवायरमेंट को, पूरे सिनेरियो को चेंज कर देता है. मिसाल के तौर पर आपको मिसाल देता हूँ. आईफोन जब पहली मरतबा इंट्रोड्यूस हुआ था तो वो क्या था? टच मोबाइल था. इट वॉज अ रेडिकल चेंज. उस वक्त ये सोचना, जिस वक्त हम लोग बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो बटन वाले फोन जो होते थे वो इंट्रोड्यूस कर रही हो रही थी. नोकिया कर रहा था, आपका ब्लैकबेरी कर रहा था, ये बहुत बड़ी कंपनीज थी. एंड इट वॉज फॉर द फर्स्ट टाइम एप्पल किस में आया? सेलुलर मोबाइल फोन्स में आ गया. इट वॉज the very first cell phone that was introduced by by the Apple company with its own standard operating procedure, standard operating software जो भी होता है, OS या iOS, पता नहीं क्या बोलते हैं इस चीज को. ओके जी, ये इन्होंने क्या किया था? अपना software, operating software introduce किया with their own features. तो ये क्या था? Radical change था. पाला फजलन इसने पूरा scenario को change कर दिया. World scenario change हो गया. The entire world switched touch screen. So ye kya tha? It was a radical change. It was not a gradual change. Whereas Kaizen management or Japanese management kya kehta hai? We slowly khud ko change kare. Radical change ke liye kya hota hai? Ke most of the time you will find or you will face lots of resistance in changing the entire process so quickly. Therefore, they actually say plus. Radical change involves radical research work, and radical research work involves highest amount of spendings in terms of money. आपको पैसे बहुत चाहिए होते हैं research करने के लिए, आपको बहुत सारा time चाहिए होता है. Whereas Kaizen or Japanese management philosophy is कि आप लोग थोड़ा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को लेकर चलें और खुद को स्टैंडर्डाइज करते चलें, एक काम को एक नॉर्मल रूटीन की तरह बना दें. छोटा सा काम होगा, लोगों को मुश्किल भी नहीं लगेगा. Therefore, Kaizen talks about highest quality. आप थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करेंगे, उसको सस्टेन करना आसान हो जाता है. पैसे ज़्यादा नहीं लगते हैं, therefore थोड़े पैसे होंगे आपके पास, थोड़ी चेंज लेके आ रहा है, उसको मैनेज करना आसान है एज़ कम्पेयर टू अ रेडिकल चेंज. जब आप रेडिकली चेंज करते हो तो पूरी इंडस्ट्री का आपको रेजिस्टेंस फेस करना पड़ेगा. Whereas Kaizen में क्या है? स्लोली एंड ग्रेजुअल, थोड़े से थोड़े पैसे में और शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम, कम से कम टाइम में आपको ज्यादा से ज्यादा अचीव करना है. दिस इज व्हाट द काइज़ेन्स बेसिक गोल्स आर. ओके जी, काइज़ेन इज द फाउंडेशन फॉर ऑल लीन इंप्रूवमेंट्स. लीन इंप्रूवमेंट्स क्या है? प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. स्टेबिलिटी कंपनी को या ऑर्गेनाइजेशन को किस तरह से मिलती है? आपके बेसिक तीन चीजें हैं. एक तो आपको कह रहा है कि भाई काइज़ेन इंप्लीमेंट करें. दूसरा होता है हाइजुंगा. हाइजुंगा आप लोगों ने कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, जस्ट इन टाइम. जस्ट इन टाइम JIT. जस्ट इन टाइम क्या होता है? बेसिकली हाइजुंग का लव्स की मीनिंग है लेवलिंग और मैचिंग. लेवल करना या मैच करना. लेवल आप किस चीज को करते हो भाई? कस्टमर डिमांड को या उनके डिमांड पैटर्न्स को स्टडी करते हो.
कि भाई कस्टमर आपसे क्या डिमांड करता है एंड मैचिंग, और कितने अरसे में कितने टाइम में आपको वो डिमांड आ जाती है। आपने एक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर की, प्रोड्यूस की, मार्केट में ऑफर कर दी, मार्केट में उस चीज़ की डिमांड को आप स्टडी करना पड़ेगा। अगर डिमांड ज़्यादा है तो गो एंड मैन्युफैक्चर मोर थिंग्स अबाउट सॉरी मोर प्रोडक्ट्स ऑफ द सेम कम्युनिटी। अगर डिमांड नहीं है तो डोंट स्टॉप योर प्रोडक्शन प्रोसेस देयर। यहाँ पे क्या हो रहा है, जब आप स्टॉप कर रहे हैं तो आप रिड्यूस, यू आर एक्चुअली रिड्यूसिंग वेस्ट। वेस्ट क्या हो रहा है कि अगर आप एक्सेसिव कम्युनिटी प्रोड्यूस कर देंगे वो गोदाम में पड़ी रहेगी, वो सड़ती रहेगी। सो दोज कम्युनिटी वुड बी इन द गोडाउन एंड वोंट बी एनी यूजफुल फॉर द ऑर्गेनाइजेशन और फॉर द ओनर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। देयरफॉर कंटिन्यूस फ्लो आपको इंश्योर करना होता है हाइजुंगा में, जस्ट इन टाइम। जिस वक्त आपकी डिमांड आती है, जिस वक्त ऑर्डर आता है, उस वक्त दोबारा से प्रोडक्शन रखें। थोड़ी सी इन्वेंट्री अपने रॉ मटेरियल की अपने पास रखें। अगर जैसे ही डिमांड आ जाती है तो आप उसको मैन्युफैक्चरिंग में प्रोसेस में ला दें और दूसरा पीछे से ऑर्डर कर दें कि भाई हमें इतना रॉ मटेरियल चाहिए। थोड़ा आपका प्रोसेस में रहे, थोड़ा आपका पास रॉ इन्वेंट्री पड़ी रहे गोडाउन के अंदर। तो टास्क कितना है, टेक टाइम कितना लगता है आपके पास, सॉरी टाइपो एरर, टास्क का टेक टाइम कितना टाइम लगता है। देन द पुल सिस्टम आपका किस तरह का है, मार्केट से कस्टमर की पुल को किस तरह से स्टडी करते हो, तो पैटर्न्स को स्टडी कर रहे हो नहीं कर रहे हो। देयरफॉर मैचिंग कस्टमर डिमांड पैटर्न्स, आपको उन डिमांड पैटर्न्स को स्टडी करना होता है। आउटपुट टाइमली आपको प्रोड्यूस करना होता है ताकि कस्टमर को ज़्यादा इंतज़ार भी ना करना पड़े। और आपको क्या करना होता है, वेस्ट को एलिमिनेट करना होता है। फ्लेक्सिबल वर्कफोर्स रहनी चाहिए, हर वक्त अवेलेबल रहनी चाहिए, जैसे डिमांड आए वैसे ही आपकी वर्कफोर्स भी अवेलेबल हो। दूसरी चीज होती है जिडोका। ओके जी, जिडोका क्या है, जिडोका एक्चुअली टॉक्स अबाउट ऑटोमेशन, यूज ऑफ एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज यूटिलाइज करें। ओके, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट काइज़ेन की जो एवोल्यूशन थी, या एक्चुअली जहां पे ये कॉन्सेप्ट ओरिजिनेट हुआ वो क्या था, एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी थी टोयोटा कंपनी। वहाँ पे प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग किस चीज़ की होती थी, ऑटोमोबाइल्स की होती थी। देयरफॉर वहाँ पे यूज ऑफ मशीन्स बहुत ज़्यादा था। देयरफॉर दे एक्चुअली स्टार्टेड वर्किंग ऑन जिडोका कॉन्सेप्ट। जिडोका टॉक्स अबाउट मशीन्स, ऑटोमेशन, यूजिंग ऑफ एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को आप लोग यूटिलाइज करें। मैन वर्सेस मशीन का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ से, जापनीज से आया है, कि जापनीज पीपल एक्चुअली हैज़ दिस रोबोट्स वर्किंग एवरीवेयर। रोबोटिक आर्म्स आप लोगों ने सुने होंगे, जहाँ पे भी आप लोगों ने डिस्कवरी पे या नेशनल ज्योग्राफिक्स पे, या मेगा फैक्ट्रीज या मेगा मैन्युफैक्चरिंग कार्स फैक्ट्रीज जो होती हैं, वहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ पे रोबोटिक आर्म्स होती हैं जो ये सारा कुछ काम कर रही होती हैं। पर उनको चलाने वाला कौन होता है, इट्स अगेन द ह्यूमन। देयरफॉर दे सेड कि भाई जिडोका टॉक्स अबाउट सेपरेशन ऑफ द मैन एंड मशीन वर्क। मशीन वर्क जो है उसको अलहदा से कर दो, और जो इंसान का काम है सेपरेटेड फ्रॉम द मशीन्स। एबनॉर्मलिटीज को आइडेंटिफाई करें कि एबनॉर्मल बिहेवियर्स कहाँ कहाँ पे आ रहे हैं, मशीन्स कहाँ पे आपकी सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर रही हैं, क्या चीज़ है वो जो आपने, हम लोगों ने थोड़ी देर पहले पढ़ा था सिक्स सिग्मा कॉन्सेप्ट, कि प्रोड्यूसिंग 99.9999% एवरीथिंग क्लियर होना चाहिए आपको। दूसरा है आपका पोका योके। ओके, पोका इज बेसिकली अगेन जापानीज टर्म्स हैं, तो पोका की लव्स की माने है मिस्टेक और एरर। योके मींस टू अवॉइड, अवॉइडिंग मिस्टेक्स। पोका योके टॉक्स अबाउट कि भाई एरर्स नहीं आनी चाहिए, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम जब भी मशीन चल रही होती है, अगर आप उसको मॉनिटर नहीं करेंगे, इंसान अगर ऊपर उसके वो नहीं बैठा होगा, देयरफॉर देयर इज ऑलवेज ह्यूमंस इन्वॉल्व। इन ऑर्डर टू अवॉइड मिस्टेक्स यू नीड टू कीप एन स्ट्रिक्ट आई ऑन द मशीन्स। देयरफॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आजकल बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गई हैं, उनके अंदर सेंसर आ गए हैं, कोई भी एबनॉर्मेलिटी अगर आती है मशीन के अंदर तो यकदम मशीन उसे क्या करती है, या कंप्यूटर उसे क्या करता है, बंद कर देता है। विजुअल कंट्रोल्स बहुत ज़्यादा एक कॉन्सेप्ट आता है, कानबान असेंबली लाइन पे मोस्ट ऑफ द टाइम कानबान यूज होता है। इसके बारे में एक छोटी सी वीडियो है यूट्यूब पे, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, क्योंकि अभी यहाँ पे अगर मैं एक्सप्लेन करने के आऊँ तो इट्स डिफिकल्ट फॉर मी टू एक्सप्लेन इट, पर
टू जस्ट गिव यू एन अंडरस्टैंडिंग कानबान होता क्या है. कानबान KAN कानबान BAN कानबान. कानबान इज बेसिकली अ बोर्ड होता है एक तरह का. इट्स अ बोर्ड जहाँ पे डिफरेंट तरह की लाइट्स लगी होती हैं. असेंबली लाइन के वो बोर्ड होता है कि वहाँ पे बता रहा होता है कि भाई फला स्टेज ए जो है या फर्स्ट स्टेप ऑफ द कार असेंबली लाइन वहाँ पे कितनी गाड़ियाँ ऑलरेडी खड़ी हुई हैं स्टेज वन पे जहाँ पे असेंबली हो रही है, स्टेज टू पे कहाँ पे कितनी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं. और वही बोर्ड जो है आपको बताता है कि कहाँ पे स्पेस क्रिएट हो रहा है. तो जहाँ तक वहाँ पे लाइट्स लगी होती हैं उस बोर्ड के अंदर. तो एक टाइम होता था, ये जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ ये काफ़ी पुराना है, आप तो कंप्यूटराइज आ गया है कि आप एकदम से कंप्यूटर में एंटर कर देते हो कि भाई देयर इज़ अ वैकेंसी फॉर अ न्यू असेंबली लाइन. असेंबली लाइन पे एक गाड़ी जो है पूरी कंप्लीट हो गया और उस असेंबली लाइन से सेकंड स्टेप में फ्री हो गया. देयरफॉर स्टेज वन पे एक नई गाड़ी की वैकेंसी है. देयरफॉर क्या होगा कि कंप्यूटर जो होगा दोबारा से आपको एक नया असेंबली लाइन पे एक नई चेसी किसे बोलते हैं, वो जो आपकी एक फ्रेम होता है ना गाड़ी का, चेसिस आप लोगों ने सुना होंगे, गाड़ी के चेसिस नंबर होते हैं. तो चेसी नंबर क्या होता है, एक फ्रेम होता है मेटल, एक फ्रेम ऑफ द कार जिसमें फिर गाड़ी के अंदर आपकी दरवाजे लगते हैं वगैरह वगैरह, उस फ्रेम के अंदर वो सारी चीज़ें होती हैं. देयरफॉर विजुअल कंट्रोल्स का एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको मिसाल दे दी कि विजुअल कंट्रोल्स, आप वैसे तो विजुअल कंट्रोल्स बहुत हो सकते हैं पर बेस्ट एग्जांपल इन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज कानबान बहुत अच्छा मुझे नज़र समझ में आया वो मिसाल दे दी. अदरवाइज विजुअल कंट्रोल्स ये भी होते हैं कि आपको सेंसर्स के ऊपर कंप्यूटर मेंशन कर रहा होता है कि कहाँ पे कोई प्रॉब्लम है तो एकदम से वहाँ पे आपको लाइट शो होती है फ्लैशिंग होते हुए, कहाँ पे रेड होती है कहीं पे ग्रीन होती है. तो हर एक कलर का अपनी एक मीनिंग होती है कि कहाँ पे कौन सा कलर आप यूटिलाइज करते हो. ठीक है जी, अब यही सारी चीज़ें हम लोग दोबारा से स्कूल चैप्टर में पढ़ेंगे बाय एंड बाय थोड़ा सा डिटेल के अंदर. सो बिगिन विद द हाइजुंगा इन लेन. हाइजुंगा की बात मैंने आपको की थी लेवलिंग. ओके वही चीज़ यहाँ पे आपको बता भी रहा है, प्रोनाउंसिएशन भी यहाँ पे हाइजुंगा लिखा हुआ है. इज अ जैपनीज वर्ड फॉर लेवलिंग. लेवलिंग और मैचिंग, आप लोग लेवल करते हो चीज़ों को, इवन में लेके आते हो, ऐसे नहीं ऑड नहीं, ऊपर नीचे चीज़ें नहीं होनी चाहिए. सो इट इज़ द पार्ट ऑफ द लीन मेथडोलॉजी ऑफ द प्रोसेस इम्प्रूवमेंट. ठीक है, एक प्रोसेस इंप्रूवमेंट होता है दैट हेल्प्स ऑर्गेनाइजेशन मैच व्हाट अनप्रेडिक्टेबल कस्टमर डिमांड पैटर्न्स. कस्टमर की अनप्रेडिक्टेबल बिहेवियर होते हैं सीजन्स में, कुछ चीज़ों की हमें पता होती है कि डिमांड बहुत हो जाती है, बट सिंस वी आर एक्चुअली गोइंग थ्रू दिस कोरोना क्वारंटाइन डेज, सो आजकल क्या है मार्केट में एक अनप्रेडिक्टेबल एबनॉर्मल सी डिमांड पैटर्न्स आ रहे हैं. कभी किसी चीज़ की ज़्यादा डिमांड हो जाती है, कभी किसी चीज़ की डिमांड हो जाती है. When it all started around 2 months ago, तो आपकी सबसे पहली किस चीज़ की डिमांड क्रिएट हुई, भाई मास्क होने चाहिए मास्क. फिर पता चला नहीं N95 मास्क चाहिए. पहले तो हम सिंपल सर्जिकल मास्क यूज़ कर रहे थे ना वो ग्रीन कलर के, फिर आला फसल पता चला कि भाई ये मास्क जो है आपको या आपके वायरस को कंट्रोल नहीं कर सकता, देयरफॉर ये बेकार है, N95 लेके आ जाए. फिर N95 की मास्क की डिमांड हो गई. फिर आला फसडिन उन्होंने कहा कि नहीं नहीं हर एक बंदा पहनने इसकी ज़रूरत नहीं है. फिर उन्होंने कहा कि जिसको सर्दी है जिसको जुकाम है वो मास्क पहने, बाकी नॉर्मल लोग अगर ना पहने तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता. फिर उसकी डिमांड थोड़ी सी रिड्यूस कम हो गई. फिर आला फसडिन कहा कि नहीं नहीं आप पहने, एहतियात के तौर पर सारे लोग पहनते रहें ज़्यादा बेहतर है कि बाहर हो सकता है बहुत सारे लोग घूम रहे हैं तो वहाँ से कोई आपके पास वायरस. फिर कहा कि भाई वायरस की वजह से ये होगा ये होगा ये होगा. फिर कहा कि लॉकडाउन होगा, लॉकडाउन की वजह से भाई खाने पीने की चीज़ों की डिमांड बढ़ गई. फिर दवाओं की डिमांड बढ़ गई. तो ये क्या है, अनप्रेडिक्टेबल हैं, एबनॉर्मल डिमांड पैटर्न्स हैं. इसको स्टडी करता है एक्चुअली हाइजून का. लेवलिंग किस तरह से करनी है कि भाई आपका, मैंने कहा कि ये फ्लेक्सिबिलिटी हाइजून का के अंदर बहुत ज़्यादा होती है. हर एक चीज़ आपके पास ऑलरेडी मैन्युफैक्चर होनी चाहिए, रॉ मटेरियल में भी होनी चाहिए, फिनिश्ड गुड में भी होनी चाहिए, और पीछे आपका सप्लाई चेन जो है वो भी ऑन होल्ड होना चाहिए. हर वक्त अलर्ट होना चाहिए कि आपको किसी भी वक्त किसी भी रॉ मटेरियल की ज़रूरत हो सकती है. देयरफॉर एंड एलिमिनेटिंग मैन्युफैक्चरिंग वेस्ट बाय लेवलिंग द टाइप एंड क्वांटिटी ऑफ द प्रोडक्शन. ओके, किसी प्रोडक्ट की डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, किसी प्रोडक्ट की डिमांड बहुत कम होती है, और टाइम पे ये ज़्यादा डिपेंड करता है. सर्दियों में
हम लोग गर्म कपड़े पहनते हैं, गर्मियों में नहीं पहनते हैं, देयरफॉर मैन्युफैक्चरिंग गर्मियों में सर्द कपड़ों की कम हो जाती है और शेल्फ पे भी नज़र नहीं आएंगे आपको कंज्यूमर, सॉरी आपके ये जो क्या होते हैं शॉपकीपर्स या डिपार्टमेंटल स्टोर्स में किसी सर्दियों वाली प्रोडक्ट की आपको रिप्लेनिशमेंट नज़र नहीं आएगी। तो ये सारी चीज़ें आपकी हाइजीन का एक्चुअली लेवलिंग मैच कर रहा होता है, कस्टमर डिमांड के हिसाब से चीज़ों को पुल सिस्टम को स्टडी करता है एंड फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द रॉ मटेरियल को देख रहा होता है। आउटपुट ओवर अ फिक्स पीरियड कितना टाइम लगता है आपको रिप्लेनिश करने में या रिप्रोड्यूस करने में, कितना जल्दी आप प्रोडक्ट्स को जल्दी से रिप्रोड्यूस करके मार्केट में या शेल्फ तक पहुंचा सकते हैं, दिस इज व्हाट हाइजीन का एक्चुअली थिंग्स आर टॉक्स अबाउट आर टेक्स केयर। ओके देन वी हैव अनदर कॉन्सेप्ट दैट इज जिडोका। जिडोका मैंने आपको कहा था कि क्या होता है कि भाई जिडोका के अंदर हम लोग कहते हैं यूजिंग ऑफ द AI और यूजिंग ऑफ द मशीन्स आर सेपरेटिंग द मशीन्स फ्राम द मैंस वर्क। ओके जी, फाइंडिंग आउट एबनॉर्मेलिटीज कहाँ कहाँ पे आ सकती हैं, विजुअल कंट्रोल्स, यूज ऑफ विजुअल कंट्रोल्स, ये सारी चीज़ें क्या हैं, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हैं। देयरफॉर जिडोका एक्चुअली क्या करता है, ट्राई टू आइडेंटिफाइज द प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, क्यों आ रही हैं, किस तरह से उनको हम लोग हल कर सकते हैं। सो इट हाईलाइट्स द काजेज ऑफ द प्रॉब्लम बिकॉज वर्क स्टॉप्स, काम क्यों रुक गया, क्या प्रॉब्लम आई थी, क्या क्या चीज़ें थी, फाइंड आउट द एबनॉर्मलिटीज, फाइंड आउट द प्रॉब्लम, वाई वाट वॉज द प्रॉब्लम, देन ट्राई टू कम अप विद द काज, माई काज प्रॉब्लम आई तो उसका सबब क्या था। इमीडिएटली वेन अ प्रॉब्लम फर्स्ट अकर्स, जब भी पहली मरतबा कोई प्रॉब्लम अकर होता है तो एकदम से वो उन लोगों को स्टडी करना शुरू हो जाते हैं। दिस लीड्स टू इम्प्रूवमेंट इन द प्रोसेस। अच्छा ये प्रॉब्लम इस चीज़ की वजह से आया था तो अब ये दोबारा नहीं आना चाहिए, इस प्रोसेस को यहाँ पे रोक दो, इसको सेट करो, उसके बाद दोबारा से स्टार्ट करेंगे। ओके जी, दैट बिल्ड इन क्वालिटी बाय एलिमिनेटिंग रूट कॉजेज ऑफ डिफेक्ट्स। आपके जो बेसिक कॉजेज होते हैं ना प्रॉब्लम के, रूट कॉज होता है, उसको आप एलिमिनेट कर लेते हो। एबनॉर्मलिटी आपको नज़र आ गई, आपने उसको कंट्रोल कर दिया, उसके लिए विजुअल कंट्रोल्स भी लगा दिए, कंप्यूटर सेंसर्स भी लगा दिए, ऑटोमेशन के ऊपर आप लोगों ने हर एक चीज़ को चेक कर लिया। ओके जी, जिडोका समटाइम्स इज कॉल्ड ऑटोमेशन, ऑटोनोमेशन आर मीनिंग ऑटोमेशन विथ ह्यूमन इंटेलिजेंस। ओके, कंप्यूटर को अंदर हम लोगों ने आजकल AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दे दिया है और कंप्यूटर्स हर एक चीज़ को स्टडी करते हैं और उसके बाद हर एक चीज़ को अगर वो नॉर्मल होती है तो आगे कर देते हैं, अगर नहीं होती तो उस चीज़ को वहीं पर रोक देते हैं। ओके जी, पोकायोके हम लोगों ने थोड़ी देर पहले मैंने आपको थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन दिया था, पोकायोके भी बोलते हैं इस चीज़ को। ओके, इज अ जैपनीज टर्म दैट मीन्स मिस्टेक प्रूफिंग, प्रूफ रीडिंग करना या मिस्टेक प्रूफिंग करना और इन एडवेंटेंट एरर प्रिवेंटेशन, वो एरर्स जिसको हम लोग अवॉइड नहीं कर सकते हैं उसको किस तरह से प्रिवेंट किया जा सकता है, दिस इज व्हाट पोकायोके एक्चुअली फोकसेस ऑन। द वर्ड इज द सेकंड ट्रांसलेशन ऑफ एन ओमिटेड इन इनएडवर्टेंट। इनएडवर्टेंट की माने क्या होते हैं, समथिंग दैट कैन नॉट बी अवॉइडेड। ओके जी, पोकायोके इन मैनी इन एनी मैकेनिज्म इज in a lean manufacturing process that helps an equipment operator avoid mistakes. Okay, किसी भी manufacturing process के अंदर lean manufacturing जहाँ पर भी होती है, lean जहाँ पर हम लोग बात करते हैं तो we are actually talking about what developing human muscles, efficiency की बात कर रहे हैं। Therefore, Pokayoke actually talks about avoiding mistakes, या कोई भी mistake होने से पहले ही आपको कोई एक ऐसा मैकेनिज्म हो या ऐसा मैकेनिज्म डेवलप किया जाए जो ऑपरेटर को बताए कि भाई मिस्टेक हो सकती है, सामने कोई प्रॉब्लम आ रही है, उसके बारे में आपको पहले ही अलर्ट कर देता है। अवॉइड योकरू मिस्टेक्स मींस पोका। ओके जी, तो पोकायोके इज एनी मैकेनिज्म इन अ लीन मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस दैट हेल्प्स एन इक्विपमेंट ऑपरेटर अवॉइड मिस्टेक्स। सिंपल इज सिंपल डेफिनेशन ये है, ऐसा मैकेनिज्म डेवलप करें जो एक इक्विपमेंट ऑपरेटर को एकदम से सिग्नल दे दे, एंटीमेट कर दे कि भाई इन ऑर्डर टू अवॉइड सच काइंड ऑफ लॉसेस आपको ये चीज़ें क्या करनी है, अवॉइड करनी है। फोरकास्टिंग हो सकती है, हो सकता है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में फोरकास्टिंग का कॉन्सेप्ट वैसे नहीं होता, फोरकास्टिंग इन टर्म्स ऑफ वर्ड के भाई हम लोग थोड़ी ये एक
तो फोरकास्टिंग होती है ना, आप मैक्सिमम क्वांटिटीज की बात करते हो, फ्यूचर में आपको इतनी चीजों की डिमांड हो सकती है। फ्यूचर भी वो क्या होता है, नियर फ्यूचर होता है, क्योंकि आप मैन्युफैक्चरिंग जो होता है जस्ट इन टाइम पे काम कर रहा होता है। इन्वेंट्री की बात हो रही होती है, देयरफॉर वहां पे इन्वेंट्री ज्यादा से ज्यादा 3 से 6 महीने की आप लोग बनाते हो, उससे ज्यादा नहीं बनाते हो। तो फ्यूचर की जब हम बात करते हैं तो ज्यादा से ज्यादा 3 से 6 महीने की बात कर रहे थे, इससे ज्यादा नहीं करते हैं मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में, बिकॉज मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में आए दिन रोज कोई ना कोई चीज नई आती रहती है, फैशन चेंज होता है, देयरफॉर कार डिजाइंस चेंज होती हैं, आपकी मोबाइल फोन्स, आपके लैपटॉप्स, हर एक चीज जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में प्रोड्यूस होती है वो चेंज होती है, यहाँ तक के फार्मूलाज खाने पीने के प्रोडक्ट्स के चेंज हो जाते हैं, आपके बहुत सारी और चीजें जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होती है वो सारी चीजें हो जाती हैं। फोरकास्टिंग देयरफॉर जब मैं बात करता हूँ तो मैन्युफैक्चरिंग जहाँ पे भी होती है वो 3 से 6 महीने की होती है, इससे ज्यादा नहीं होती है। वेयर एज यहाँ पे जो मैंने बात की थी पोका योके के अंदर फोरकास्टिंग, दैट मीन्स एक्चुअली इट प्रिडिक्ट्स, प्रिडिक्ट क्या करती है या एस्टिमेट लगाती है कि भाई ये नेक्स्ट 2 से 3 मिनट में आपका कोई प्रॉब्लम हो सकता है, सामने कोई इशू आ रहा है तो एकदम से मशीन को रोक दें और इस चीज़ को पहले सेट करें, उसके बाद दोबारा से इस प्रोसेस को या स्टॉप करने से पहले हो सकता है मशीन स्टॉप हो जाए, इससे पहले इस चीज़ को सामने कोई चीज़ नज़र आ रही है उस चीज़ को सेट कर लें एंड यू आर गुड गो। दिस इज़ व्हाट पोका योके एक्चुअली टॉक्स अबाउट, अवॉइडिंग मिस्टेक्स। मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, मिस्टेक होगी तो काम रुकेगा, काम रुकना नहीं चाहिए। ओके जी, यहाँ पे हम लोग आपका फर्स्ट पार्ट को ख़त्म करते हैं, वी शैल बी कंटिन्यूइंग फ्रॉम आवर सेकेंड पार्ट ऑफ द काइज़न मैनेजमेंट। ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच।